तो भाई अगर मैं इस वीडियो को रील में यूज करूं तो कैसा लगेगा, चलो देखते हैं। तो सबसे पहले तो भाई घूम जा। अब इसमें थोड़ा सा मैं कलर ग्रेडिंग कर देता हूं, कुछ ऐसा। अभी इसमें थोड़ा सा एक स्लो मोशन सॉन्ग डाल देता हूं। तुमसे मिला हूं, निकली है दिल से